गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, इन द लास्ट 13th वीडियो क्लासेस आई वॉज टॉट अबाउट द टू केमिकल प्रॉपर्टी ऑफ मेटल। नाउ टुडे आई एम गोइंग टू टीच द थर्ड केमिकल प्रॉपर्टी ऑफ मेटल। इन लेक्चर 14th सब्जेक्ट केमिस्ट्री फॉर क्लास 10th, द थर्ड केमिकल प्रॉपर्टी ऑफ मेटल इज एक्शन ऑफ वाटर। मेटल्स रिएक्ट्स विथ वाटर इन 3 stages, कोल्ड वाटर, हॉट वाटर एंड स्टीम। हाईली रिएक्टिव मेटल लाइक सोडियम एंड पोटेशियम रिएक्ट्स विथ कोल्ड वाटर टू गिव सोडियम हाइड्रोक्साइड एंड रिलीज हाइड्रोजन गैस। इन दिस केस लार्ज अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी इज प्रोड्यूस्ड। फ्रॉम दैट हीट एनर्जी आवर हाइड्रोजन गैस एक्वायर दियर इग्निशन टेम्परेचर एंड कैचेज फायर। नाउ इन सेकेंड स्टेज एक्शन ऑफ हॉट वाटर। मैग्नीशियम रिएक्ट्स विथ हॉट वाटर टू गिव मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड एंड रिलीज हाइड्रोजन गैस। नाउ इन थर्ड केस एल्यूमिनियम, आयरन एंड जिंक reacts with steam to give corresponding metallic oxide and release hydrogen gas. For example, iron reacts with steam to give Fe3O4 iron 2-3 oxide and hydrogen. Zinc reacts with steam to give zinc oxide and hydrogen. Aluminium reacts with steam to give aluminium oxide and release hydrogen gas. Iron reacts with steam aluminium reacts with steam and zinc reacts with steam iron reacts with steam to give Fe3O4 plus hydrogen gas aluminium reacts with steam to give aluminium oxide and release hydrogen gas and zinc also reacts with steam to give zinc oxide and release hydrogen gas. So here we see that metals reacts with water in 3 states, hot, cold water, hot water and steam. In cold water most reactive metal like sodium and potassium reacts with cold water to give corresponding metallic hydroxide and release hydrogen gas. In this case that chemical reaction is highly exothermic reaction, so it releases large amount of heat energy. By using this heat energy our hydrogen gas acquires their ignition temperature and catches fire. In the second, in B, the magnesium second case magnesium reacts with hot water to give corresponding magnesium hydroxide and release hydrogen gas, and in the third case some metals like
iron, aluminium and zinc reacts with steam to give corresponding metallic oxide and release hydrogen gas. For example, iron reacts with steam to give iron 2-3 oxide, ferrosulfuric oxide भी इसको कहते हैं हम लोग, ferrosulfuric oxide या iron 2-3 oxide and release hydrogen gas. Aluminium reacts with steam to give aluminium oxide and release hydrogen gas. And zinc reacts with steam to give zinc oxide ZnO plus H2, release hydrogen gas. Now, the fourth chemical property of metal is our action of third property was action of water. Now I am going to discuss the fourth chemical property of metal. Action of chlorine. The fourth chemical property of metal is action of chlorine. Metal reacts with chlorine to give corresponding metal chloride. Sodium reacts with chlorine, sodium chloride. Magnesium reacts with chlorine, magnesium chloride. Potassium reacts with chlorine, potassium chloride. NaCl2, NaCl. Magnesium. Cl2, MgCl2. Now I am coming on the fifth chemical property of metal is metal. The fifth chemical property of metal is our metals react with other metals, react with other metal salt solution. Metal salt solution. Yeah, simply we can say that metals react with other salt solution. Metals react with other salt solution. ये क्या है? ये जस्ट लाइक आवर डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन. इट मीन्स मोर रिएक्टिव मेटल डिस्प्लेसेस लेस रिएक्टिव मेटल फ्रॉम इट्स सॉल्ट सॉल्यूशन. फॉर एग्जांपल, व्हेन अक्वस सॉल्यूशन ऑफ कॉपर सल्फेट इन विच आयरन नेल इज डीप. जब कॉपर सल्फेट के अक्वस सॉल्यूशन में आयरन नेल को डीप करते हैं तो रिएक्टिविटी सीरीज में आयरन का पोजीशन कॉपर से ऊपर है. इट मींस आयरन इज मोर रिएक्टिव देन कॉपर. सो आयरन विल डिस्प्लेस द कॉपर फ्रॉम कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन एंड फॉर्मिंग फेरस सल्फेट एंड कॉपर. द ब्लू कलर ऑफ कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन डिसअपीयर एंड इट इज बिकम लाइट ग्रीन ड्यू टू द फॉर्मेशन ऑफ फेरस सल्फेट. And there is a brown deposition of copper on iron nail. CuSO4, aqueous blue color plus FeSO4. Green aqueous plus Cu solid.
कॉपर सल्फेट सोल्यूशन, कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन ब्लू होता है, उसमें जब हम लोग आयरन नेट डालते हैं तो आफ्टर सम टाइम देयर इज अ केमिकल रिएक्शन टेक्स प्लेस, आयरन इज मोर रिएक्टिव देन कॉपर, सो आयरन डिस्प्लेस द कॉपर फ्रॉम कॉपर सल्फेट सोल्यूशन एंड फॉर्मिंग फेरस सल्फेट एंड कॉपर. द ब्लू कलर ऑफ कॉपर सल्फेट सोल्यूशन इज डिसअपियर एंड इट बिकम लाइट ग्रीन, और वी कैन से दैट ग्रीन. द कलर ऑफ सोल्यूशन बिकम ग्रीन ड्यू टू द फॉर्मेशन ऑफ फेरस सल्फेट एंड देर इज ए ब्राउन डिपोजिशन ऑफ कॉपर ऑन आयरन नेल. आयरन नेल के ऊपर भूरे रंग का एक लेयर आ जाता है जो कि कॉपर है. तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि मोर रिएक्टिव मेटल डिस्प्लेसेस द लेस रिएक्टिव मेटल. तो मेटल्स रिएक्ट विथ अदर सॉल्ट सोल्यूशन. ये हमारा कॉपर सल्फेट सोल्यूशन जो है वो हमारा सॉल्ट सोल्यूशन है. अनदर केमिकल रिएक्शन वेन वी डीप अक्वस सोल्यूशन ऑफ कॉपर सल्फेट, वेन जिंक मेटल इज डीप्ड इन अक्वस सोल्यूशन ऑफ कॉपर सल्फेट. जब जिंक मेटल को हम लोग कॉपर सल्फेट के सोल्यूशन में डालते हैं, अक्वस ब्लू ZN सॉलिड ZnSO4 कलरलेस अक्वस प्लस कॉपर. जब अक्वस सॉल्यूशन ऑफ कॉपर सल्फेट, ये सॉल्ट सॉल्यूशन है, इसमें जब जिंक मेटल को डालते हैं तो जिंक इज मोर रिएक्टिव देन कॉपर. सो जिंक इज डिस्प्लेस, जिंक इज डिस्प्लेस द कॉपर फ्रॉम कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन एंड फॉर्मिंग जिंक सल्फेट एंड कॉपर. द ब्लू कलर ऑफ कॉपर सॉल्यूशन ऑफ कॉपर सल्फेट इज डिसअपियर एंड बिकम कलरलेस जस्ट लाइक वाटर. एज यू नो दैट द कलर ऑफ वाटर इज कलरलेस. सो वी कैन से दैट मोर रिएक्टिव मेटल डिस्प्लेसेस द लेस रिएक्टिव मेटल फ्रॉम इट्स सॉल्ट सोल्यूशन. दिस केमिकल प्रॉपर्टी ऑल्सो रिप्रेजेंट योर डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन. सो नाउ माई टूडे वीडियो क्लासेस फॉर क्लास टेंथ इज गोइंग टू फिनिश्ड नाउ. थैंक यू, धन्यवाद, बाय बाय.